Good afternoon, students. So students, within last lecture, which were the topics that we have completed? We have started with unit number 1, right? And within unit number 1, we have completed, I think, that is 1.2, that is .NET framework. And after that, we have completed the topic that is 1.4, that is Common Language Runtime. And within Common Language Runtime, there were two different topics. First was CLR as an execution model, and after that we have also seen the roles of CLR, ke jiske andar humne 11 different roles padhe the, right? And then we have seen three important terminologies that are related to .NET framework, that is metadata, assembly and manifest. These were the topics that we have completed within last lecture. Now within this lecture, we will start with the topic that is version information. And I think मैंने last lecture में आपको बताया था कि version information is also an important topic, because आपको उसके अंदर ये पता चलेगा कि ये particular अगर application का version के अंदर जो numbers में change होते हैं उसके ऊपर से आपको पता चलेगा कि ये application के अंदर कितनी बार changes हुए हैं, या फिर वो particular application backward compatible है कि नहीं है, right? So these are many different things के जो आपको ये version information पे से पता चलेगा. And we know के जब भी हम कोई भी application create करते हैं, right? वहाँ पे assembly create होती है. क्या create होती है? Assembly create होती है, right? What is assembly? That also we have seen within the last lecture. That is, it is the smallest executable unit of code, right? And it is in the form of classes. And जब भी assembly compile होती है, right, वहाँ पे बहुत सारी information produce होती है, and along with that, it also maintain the information regarding the version of that particular application, right? आपको already पता होगा, because आपने बहुत सारे softwares use किए हैं, तो software के regarding आपको ये तो information होगी कि according to the type of the version आपको पता चलेगा कि okay whether that particular application is backward compatible or not, right? So there are many different things के जो हम version information पे से predict कर सकते हैं. So obviously if we want to identify, तो भी हम वहाँ पे version information का use कर सकते हैं कि assembly का मतलब उसका significance क्या है, वो किसके लिए हम use करेंगे, कितनी बार वो compile हुई है, कितनी बार वो built हुई है, right? These are many different things that can also be predicted from the version information. Now, as you are able to see, this version information is divided into 4 parts. Again, I repeat, this version information is divided into 4 parts. First is major part, second is minor part, third is build, and fourth is revision, right? These are the 4 parts ke jiske andar .NET framework ke andar agar hum koi application create karte hai, to uske andar jo version assign hota hai, right? That version is divided into 4 parts: major, minor, build and revision, right? Okay, now ye jo 4 parts hai, they are separated with the help of dots, and aap yahan pe dekh sakte ho, example I have specified over here, that is 1.5.54.0. 1 means major number, 5 means minor number, 54 means build number, मतलब ये application कितनी बार build हुई है, and 0 means revision, whether ये application पूरी interchangeable है कि नहीं है, right? So these are the 4 parts के जो हमें याद रखने हैं regarding version information. Okay, now one by one we will see all the parts. So the first is major part. Major number कब change होगा? जब हम particular application के अंदर, right, major changes करते हैं, या फिर हम ऐसा कहते हैं कि पूरी product हम rewrite करते हैं, right, तब ये major number change होगा. And जब major number change होता है, इसका meaning ये होता है कि वो particular application या फिर वो particular version is not backward compatible. Again I repeat, it is not backward compatible. Backward compatibility का meaning क्या होता है? For example, आप Microsoft Word use करते हो, right? तो वहाँ पे अभी तक Microsoft Office के बहुत सारे versions आ चुके हैं. अगर आपको पता हो, तो पहले जो Microsoft Office का version था, उसमें Word document हम save करते थे, तो उसका extension होता था .doc, right?
अब जो ऑफिस है दैट इज माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है उसके अंदर जो वर्ड डॉक्यूमेंट है उसका एक्सटेंशन क्या होता है जब आप कोई वर्ड डॉक्यूमेंट सेव करते हो तो .docx राइट। लेकिन स्टिल अगर आप ऑफिस 2010 के अंदर या फिर ऑफिस 2007 के अंदर प्रीवियस वर्जन के डॉक्यूमेंट्स ओपन करोगे तो वो आपको ओपन करने देगा राइट। दैट इज द मीनिंग ऑफ बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी, वहां पे बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी है। लेकिन अगर हम प्रेजेंट वर्जन के अंदर कोई प्रीवियस वर्जन की फाइल ओपन करने जाते हैं और वो हमें ओपन नहीं करने देता है तो इसका मीनिंग क्या होगा कि वहां पे बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी नहीं है। सो जब भी .NET एप्लीकेशन के अंदर वर्जन इंफॉर्मेशन में मेजर नंबर चेंज होता है इसका मीनिंग क्या होगा कि वहां पे बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी नहीं है। वी कैन नॉट एज्यूम बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी मीन्स हमने वो पूरी एप्लीकेशन रीराइट की है, वहां पे मेजर चेंजेस की जरूरत थी इसीलिए हमने पूरी एप्लीकेशन को रीराइट किया है राइट। सो दैट इज द मीनिंग ऑफ दिस मेजर नंबर विद इन द वर्जन इंफॉर्मेशन राइट। ओके, नेक्स्ट इज माइनर नंबर, दैट इज द सेकेंड पार्ट ऑफ द वर्जन इंफॉर्मेशन। माइनर नंबर के अंदर क्या होगा, ओके अगर नेम सेम है मेजर नंबर सेम है लेकिन वहां पे माइनर नंबर डिफर करता है इसका मीनिंग ये है नो डाउट हमने वहां पे हमारी एप्लीकेशन के अंदर चेंजेस किए हैं लेकिन इतने मेजर चेंजेस नहीं किए हैं कि वो बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी प्रोवाइड ना करे। अंडरस्टूड, बिकॉज अगर हम पूरी एप्लीकेशन रीराइट करते हैं फॉर एग्जांपल अगर आपको पता हो तो अगर आप विजुअल स्टूडियो 2010 के अंदर कोई एप्लीकेशन बनाते हो देन इट इज नॉट के वो 2019 विजुअल स्टूडियो 2019 के अंदर सारे कंपोनेंट्स अच्छी तरह से कंपेटिबल रहेंगे, नो बिकॉज वहां पे बहुत मेजर चेंजेस आए हैं। अगर हम विजुअल स्टूडियो 2010 की बात करें एंड विजुअल स्टूडियो 2019 की बात करें तो दोनों वर्जन के अंदर दोनों प्रोडक्ट के अंदर बहुत सारे मेजर चेंजेस आए हैं राइट। तो वहां पे बैकवर्ड कंपेटिबिलिटी का इश्यू आ सकता है लेकिन अगर आप विजुअल स्टूडियो 2010 या फिर आप उससे पहले की ले लो ना विजुअल स्टूडियो 2008 जो वर्जन है अगर वहां पे आपने कोई एप्लीकेशन डेवलप की है तो वो आप विजुअल स्टूडियो 2010 के अंदर ओपन कर सकते हो बिकॉज इट इज टोटली बैकवर्ड कंपेटिबल। वहां पे नो डाउट चेंजेस आए हैं लेकिन इतने सारे मेजर चेंजेस नहीं आए हैं कि वो बैकवर्ड कंपेटिबिलिटी प्रोवाइड ना करे राइट। मीन्स हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर हमने वहां पे माइनर चेंजेस किए हैं हमारी एप्लीकेशन के अंदर सॉफ्टवेयर के अंदर माइनर चेंजेस किए हैं तो ऑब्वियसली हम वहां पे बैकवर्ड कंपेटिबिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। एंड जब हम माइनर चेंजेस करेंगे तो वहां पे कौन सा नंबर चेंज होगा, माइनर नंबर चेंज होगा विद इन द वर्जन राइट। सो दैट इज माइनर नंबर पार्ट ऑफ द वर्जन इंफॉर्मेशन। ओके, नेक्स्ट इज बिल्ड। बिल्ड मतलब आपने पर्टिकुलर एप्लीकेशन को कितनी बार बिल्ड किया है। आपको पता है आप जब भी विजुअल स्टूडियो के अंदर F5 की प्रेस करते हो राइट उतनी बार वो एप्लीकेशन को बिल्ड करता है। फॉर एग्जांपल आपने कोई एप्लीकेशन डेवलप की है राइट और वो एप्लीकेशन डेवलप करते वक्त ऑब्वियसली हमें पता है कि एक्सेप्शन आते रहते हैं तो हम स्टॉप करेंगे फिर से बिल्ड करेंगे स्टॉप करेंगे फिर से बिल्ड करेंगे। इसीलिए जब आप कोई भी वर्जन इंफॉर्मेशन में ये बिल्ड नंबर देखोगे ना तो वो बहुत बड़ा आपको दिखाई देगा। मैंने भी वहां पे एग्जांपल लिखा था तो वहां पे 54 लिखा है मैंने राइट बिकॉज उतनी बार वो एप्लीकेशन बिल्ड हुई है मीन्स उतनी बार वो एप्लीकेशन के अंदर हमने उसे एग्जीक्यूट करने के लिए F5 की को प्रेस किया है। मीन्स जितनी बार हम पर्टिकुलर एप्लीकेशन को एग्जीक्यूट करेंगे उतनी बार .NET फ्रेमवर्क के अंदर वो एप्लीकेशन बिल्ड होगी एंड जब वो एप्लीकेशन बिल्ड होगी तो वहां पे बिल्ड नंबर वर्जन के अंदर चेंज होगा। क्लियर राइट। सो दैट इज द बिल्ड नंबर एंड ऑब्वियसली ये बिल्ड नंबर के अंदर वो डिपेंड करता है किस किस के मतलब कौन से क्राइटेरियाज है, प्रोसेसर कौन सा है, फिर प्लेटफॉर्म कौन सा है, कंपाइलर अगर वहां पे चेंज होता है तो वहां पे मेजर चेंजेस आ सकते हैं राइट। ओके, एंड द लास्ट पार्ट ऑफ द वर्जन इंफॉर्मेशन इज रिवीजन। रिवीजन का मीनिंग क्या होता है, हम क्या कहते हैं रिवीजन का मीनिंग क्या होता है,
अगर मैं आपको कोई टॉपिक रिवाइज करती हूँ तो क्यों रिवाइज करती हूँ, मे बी पॉसिबल कि कहीं पर आपको कोई डाउट है तो मैं रिवाइज करती हूँ, राइट? या फिर मुझे ऐसा लगता है कि ओके मुझे ये टॉपिक को रिवाइज करना चाहिए ताकि आपको ज्यादा क्लियर हो. सो दैट इज द थिंग कि हम ऑलरेडी आपको पता है, फिर भी हम उसके अंदर थोड़ा बहुत मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करती हूँ, दैट इज नोन एज रिविजन. सो द सेम थिंग इज रिगार्डिंग द वर्जन इन्फॉर्मेशन ऑल्सो. हमने कोई सॉफ्टवेयर डेवलप किया है और हमें ऐसा लगता है कि ओके कोई माइनर लूप होल रह गया है वहां पे, राइट? तो हम क्या करेंगे, वो लूप होल निकाल देंगे, राइट? एंड फिर से वही सॉफ्टवेयर वहां पे रहने देंगे. सो तब कौन सा नंबर चेंज होगा, रिविजन चेंज होगा. एंड अगर सिर्फ रिविजन नंबर चेंज हुआ है, मेजर एंड माइनर नंबर सेम है, देन ऑल्सो द सॉफ्टवेयर्स आर कंप्लीटली इंटरचेंजेबल, या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कंप्लीटली कंपैटिबल. क्लियर, राइट? सो दैट इज रिगार्डिंग द रिविजन. यहाँ पे मैंने जो एग्जांपल लिखा है, इट इज रिगार्डिंग द सिक्योरिटी लूप होल, कि अगर हमारे एप्लीकेशन के अंदर कोई सिक्योरिटी लूप होल रह गया है, राइट? एंड अगर हमें वहां पे वो फिक्स करना है, तो वो फिक्स करने के बाद जो एप्लीकेशन हमें मिलेगी उसका जो वर्जन होगा, वहां पे रिविजन नंबर सिर्फ हमें चेंज मिलेगा, मेजर एंड माइनर नंबर सेम रहेगा. बिल्ड तो हम बात ही नहीं कर सकते, बिकॉज हम उसे जितनी बार बिल्ड करेंगे वो तो चेंज होता ही रहेगा, इंक्रीज होता ही रहेगा, राइट? सो मेजर पार्ट इज थ्री इंफॉर्मेशन, दैट इज मेजर, माइनर एंड रिविजन. बिकॉज उसी के ऊपर डिपेंडेंट है, वो वर्जन इंफॉर्मेशन पे से हमें पता चल सकता है कि हमारी एप्लीकेशन के अंदर हमने कहाँ कहाँ पे मेजर चेंजेस किए हैं, माइनर चेंजेस किए हैं, या फिर सिंपल थोड़े बहुत लूप होल्स थे जो हमने रिमूव किए हैं, राइट? सो दैट इज वर्जन इंफॉर्मेशन. एंड यू नीड टू रिमेम्बर के वर्जन इंफॉर्मेशन के कितने पार्ट्स है, फोर पार्ट्स, मेजर, माइनर, बिल्ड एंड रिविजन, राइट? ओके. सो